कमलेश जी, आपका फोन बज रहा है। जल्द से जल्द अपना फोन उठा लीजिए। कोई आपको दिल से याद किया है कमलेश जी। मिस्टर कमलेश जी, प्लीज पिक अप द फोन। कमलेश जी, आप कहाँ पे हो? आपकी फोन की घंटी तब से बज रही है। कृपया करके जल्द से जल्द अपना फोन उठा लीजिए कमलेश जी, वरना फोन कट जाएगा। मिस्टर कमलेश, प्लीज पिक अप द फोन, पिक अप द फोन।